गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक क्लास 6 बायोलॉजी का चैप्टर जो है एनिमल फॉर्म्स एंड फंक्शंस। इसके अंदर आज हम लोग दो टॉपिक पढ़ेंगे जो है लोकोमोशन इन कॉकरोचेस एंड स्नेल्स। तो मैंने इसके कंटेंट भी इस चैप्टर में बनाया और क्वेश्चन आया भी। तो पर आज की वीडियो में हम सिर्फ कंटेंट पे बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इंट्रोडक्शन। हमें पता है कि जितनी भी लिविंग बींग्स है वो मूव करती हैं है, किसी भी जगह से कहीं भी, जैसे हम भी कहीं ना कहीं से जाते हैं पर कोई रीज़न से जाते हैं। दैट वी नो ऑलमोस्ट एवरी लिविंग बीइंग मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर फॉर डिफरेंट रीजंस। और इन लिविंग बींग्स का लिविंग बींग्स के मूवमेंट को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाने को लोकोमोशन कहते हैं। तो आज हम लोग कॉकरोचेज और स्नेल्स में लोकोमोशन कैसे कैरी ऑन होता है ये समझने जा रहे हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। लोकोमोशन इन स्नेल्स। द बॉडी ऑफ स्नेल इज enclosed in a calcareous cell। तो जैसा हमें पता है कि हम जब स्नेल दिखते होंगे हमें दिखता होगा पीछे एक शेल टाइप का रहता है, उसे हम कैलकेरियस सेल कहते हैं। मतलब वो कैल्शियम पोटेशियम में एक स्ट्रॉन्ग शेल रहता है, उसको कहते हैं। दिस शेल इज फ्लेक्सिबल एंड हार्ड एंड फॉर्म्स एक्सोस्केलेटन। ये शेल बहुत बहुत ही हार्ड रहता है और ये फ्लेक्सिबल नहीं है, इनफ्लेक्सिबल है। मतलब ये हार्ड रहता है, इसको कोई मूव नहीं कर सकते। इसकी वजह से ये स्नेल सुरक्षित रहता है और इसे हम एक्सोस्केलेटन मतलब वैसी बोन्स जो शरीर के बाहर, जो बॉडी के बाहर हो। इट हैज एन ओपनिंग ऑन द लोअर साइड कवर्ड विथ एन ओपर्कुलम। और इसी शेल के लोअर साइड पे एक ओपनिंग रहता है जिसके ये थ्रू स्नेल बंदर बाहर कर सकते हैं, उसे ओपर्कुलम भी कहते हैं। ड्यूरिंग द लोकोमोशन द shell aperture opens and a large muscular foot and head of a snail came out। और यही जब लोकोमोशन कर रहा था तो स्नेल उसी ही ओपर्कुलम से बाहर आता है और मूव करता है। द ग्लैंड्स इन द फुट सिक्रीट अ स्लिपरी सब्सटेंस एंड द स्नेल क्रीप्स स्लोली बाय द स्लिपरी मूवमेंट ऑफ फुट ड्यू टू द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ फुट मसल्स। और स्नेल के फुट के नीचे, उसमें बस एक ही फुट रहता है जो हेड से अटैच रहता है स्नेल में। जैसे ही फुट के नीचे ग्लैंड रहता है जो एक स्लिपरी सब्सटेंस सिक्रीट करता है। इसी के मदद से स्नेल को मूवमेंट में मूव करने में इजी होता है, लोकोमोशन करने में उससे इजी होता है क्योंकि फ्रिक्शन उसका डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि वो स्लिपरी सब्सटेंस उसके और ज़मीन के बीच में है, एक लुब्रिकेशन का काम करता है। अब चलिए लोकोमोशन कॉकरोचेस पढ़ते हैं। तो कॉकरोचेस कैन फ्लाई एज वेल एज रन बिकॉज इट हैज़ 2 pairs of wings for flying and the 3 pairs of legs for walking and running। अब हमने पहले देखा स्नेल्स जो सिर्फ चल सकते हैं, एक अपने जो उनका एक पैर है उसकी मदद से चल सकते हैं। पर कॉकरोचेस वो दोनों कर सकते हैं, वो उड़ भी सकते हैं और चल भी सकते हैं, क्योंकि उड़ने के लिए उनके पास 4 विंग्स है, 2 pairs of wing, और 6 पैर है, 6 pairs of leg। The body of cockroach is covered with a hard chitinous exoskeleton which is divided into rings around the body। अब और ये जो कॉकरोचेस का बॉडी होता है ये हार्ड चिटिनस मीन्स कैल्शियम लाइक, मतलब हार्ड रिंग्स जो एक्सोस्केलेटन्स हैं। मतलब मैंने एक्सोस्केलेटन बताया ताकि ऐसी बोन्स जो बॉडी के बाहर होती हैं। हमारे नेल्स भी एक एक्सोस्केलेटन है, उनका पार्ट है। दीज रिंग्स परमिट बॉडी मूवमेंट, और इन्हीं रिंग्स से बॉडी मूवमेंट होने का परमिशन मिलता है कॉकरोचेस की बॉडी को। कॉकरोचेस हैज 3 pairs of legs। द एंड ऑफ लेग्स हैव क्लॉज एंड adhesive pads। The first pair of leg pulls the body from forward and the third pair pushes the body behind। The claw and adhesive pads help the cockroaches helps the सॉरी मैं गलती से आगे चला गया था। हेल्प्स द कॉकरोचेस टू मूव। तो कॉकरोचेस जो होते हैं
उनके पास 3 पेयर्स ऑफ लेग होते हैं और और हर लेग के एंड में एक एडहेसिव पैड होता है, मतलब जो फ्रिक्शन प्रोवाइड करता है, ग्रिप प्रोवाइड करता है कॉकरोचेस को पकड़ जमीन के साथ, और जिससे वो चलने में हेल्प कर सकते हैं। और पहला पेयर जो लेग होता है वो आगे पुल करता है कॉकरोच के बॉडी को, और पीछे का 2 पैर पुश करता है कॉकरोच के बॉडी को, जिससे वो मूव करता है। तो चलिए आगे देखते हैं। द 2 पेयर्स ऑफ विंग्स ऑफ कॉकरोच हेल्प इन फ्लाइंग। अब ये 2 पेयर्स ऑफ विंग कॉकरोच को उड़ने में मदद करते हैं। जो पीछे के विंग रहते हैं वो आगे वो ऊपर नीचे अप एंड डाउन मूवमेंट करते हैं, जिससे एक कॉकरोच ऊपर या नीचे जाने का फैसला कर ऊपर या नीचे जाता है। फिर जो आग फोर विंग्स हैं ये फॉरवर्ड बैकवर्ड मूव करते हैं ताकि कॉकरोच आगे या पीछे मूव कर सके। और यही था, और यहीं पे हम ख़त्म करते हैं हमारा आज लोकोमोशन इन कॉकरोचेस एंड स्नेल्स का चैप्टर। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगले वीडियो में मैं आपसे इस इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चनेयर या क्वेश्चंस डिस्कस करूँगा। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय।